मेरा स्पाइन का प्रॉब्लम था कंप्लीट, मुझे लगा सिर्फ सर्वाइकल है और पैर का भी था और थोड़ा सा आपका कर्वेचर इशू भी जी। तो अभी जैसे हम लोगों ने सेशन किया, थर्ड सेशन आज खत्म किया, तो कैसा फील कर रहे हैं और क्या क्या चेंजेस आपको लग रहा है कि बहुत बेटर है। खुद पता चल रहा है कि स्पाइन इरेक्ट है। नॉर्मल भी दिन भर काम करने में बहुत अच्छा। ईजी मूवमेंट हो रहा है बॉडी का, तो बहुत रिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट होता है, ओके उससे बहुत मैनेजेबल फील हो रहा है सबको। ओके